खैरियत से होंगे। कैनाल पटवारी का जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए लाहौर सर्कल के बाद जो जिन जिन लोगों को मैसेजेस और ईमेल रिसीव हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, उनमें कुछ सर्कल हैं। बखर है, इसके साथ साथ डेरा गाज़ी ख़ान है और बहावलपुर। ये जो तीन सर्कल हैं, बहावलपुर, डेरा गाज़ी ख़ान और बखर, ये जो हैं इन इन तीनों सर्कल के लोगों को जो है जो यहाँ के एप्लीकेंट्स थे, उनको 3 दिन से जो हैं वो मैसेजेस वगैरह रिसीव हो गए हैं। और इनका जो है वो टेस्ट इसी तरह टाइपिंग टेस्ट जो इनका जो टेस्ट डेट है, टाइपिंग टेस्ट डेट है, वो लाहौर के साथ ही 5 से 11 तक, 5 जून से 11 जून तक इनके जो हैं वो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं। और ये यूईटी लाहौर में हो रहे हैं, इसलिए मैक्सिमम लोगों की स्पेस है उनके पास। अगर लाहौर सर्कल और ये 3 सर्कल और साथ में जो है वो टेस्ट दे सकते हैं, तो ये 5 से 11 हैं। तो इसका मतलब ये है कि इसके अलावा भी 1-2 जो हैं सर्कल के पेपर हो सकते हैं, टाइपिंग टेस्ट हो सकते हैं। सरगोदा रीजन का आ सकता है, 1-2 और रीजन ऐसे हैं जिनके जो हैं वो टाइपिंग टेस्ट 11 से जो दूसरा आना है 11 से 16 तक, उसमें ये टेस्ट कंडक्ट हो सकते हैं। तो आप लोग अपने टाइपिंग टेस्ट की तैयारी रखें और अपनी जो है नेट स्पीड, ग्रॉस स्पीड, इन सब को जो है वो जो टाइपिंग मास्टर है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें ताकि आप इसको पास कर सकें। बहुत शुक्रिया।